हेलो। हेलो। हाँ जी सर, ब्लू स्टार सर्विस सेंटर से बात कर रहा हूँ सर। कंप्लेंट थी आपकी। हाँ सर। हाँ सर क्या इशू आ रहा सर इसमें? हाँ जी, क्या इशू आ रहा सर इसमें? क्या हो रहा है? ब्लू स्टार सर्विस सेंटर से बात कर रहा हूँ सर। कंप्लेंट थी ना आपकी। हाँ सर क्या इशू आ रहा है इसमें? भाई वो तो खोल के देखे बेरा लगा है मम्मी के बेरा मैं क्या बता नहीं कर रहा हूँ। सर वैसे प्रॉब्लम ये था ना, अगर प्रॉब्लम जैसे कूलिंग नहीं करता हो या और कोई स्टार्ट ही नहीं हो रहा हो। लाइट बड़ा है उसमें कूलिंग नहीं दे रहा, लाइट जा रही है। अच्छा, कूलिंग नहीं दे रहा। हाँ 2 घंटे में अपने आप झटका मार दे है। हाँ जी हाँ जी। 1 2 5 सेकंड का।